इलायची है ना गाइस, जहाँ पे आप लोग चाय में डाल के पीते हैं, गरम मसाला में यूज़ करते हैं, मिठाई में यूज़ करते हैं, हर जगह में जहाँ पे यूज़फुल हमारी माउंट फ्रेश वाली इलायची के पेड़ ये है। देखिए टिंग टिंग टिंग, देखो ऐसे है इसकी, ऐसे होती है तो पेड़ इलायची की, आप लोगों को देखा होगा। देखो चलो 4 नंबर बैकग्राउंड म्यूजिक इस तरह से होती है ये इलायची के पेड़, ऐसे होती है गाइस। ये इलायची है और इसके 3 आई है।